निकालो नहीं क्यों चाबी लगेगा भाई? नहीं भाई जान तो भाई सही है, ये ना हो कि हमारे चाहे टापों पर लगा दे लगाते ना कुछ टूट जाए, 2000 का नुकसान हो जाएगा। सकते हैं अभी हम यहाँ पर रुके हुए हैं, सही है आप देख सकते हैं। अभी चलते हैं देरा बुटी की तरफ वापस। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। मैंने दरा बुटी उम्मीद करता हूँ आप सब खैर से होंगे। आज मैं जा रहा हूँ, राइडिंग कर रहा हूँ डेरा बुटी से दस्तगरान की तरफ। सही है, राइडिंग करते हैं, रास्ते का व्लॉग बनाते हैं, आप लोग एंजॉय करो, व्लॉग को आखिर तक देखो। क्या देख सकते हैं हमारा मोटरसाइकिल। अभी चलते हैं, सही है, रास्ते का व्लॉग बनाएंगे, देखने का एक्सपीरियंस रहता है, फिर व्लॉग को आखिर तक देखना और एंजॉय करना। तो गाइस अभी हम जा रहे हैं दस्तगरान से डेरा बुटी की तरफ। ये आप देख सकते हैं, अभी हम यहाँ पर रुके हुए हैं, सही है आप देख सकते हैं। अभी चलते हैं डेरा बुटी की तरफ वापस। पहले गए थे दस्तगरान, सही है। आदो के साथ, आदो क्या हाल चाल है? खैरियत से हो? ठीक ठाक हो? अभी चलते हैं वापस यार। अभी ये पानी देख सकते हैं माशाल्लाह, सही है। अभी जाने की तैयारी करते हैं। अच्छा तो गाइस पहले कल हम आ रहे थे तो मैं चेक पोस्ट वाले ने कहा कि अपना ये टापा निकलना, ये आप देख सकते हैं। अभी हमने अपना गाड़ी रोका है, मोटरसाइकिल, तो अब ये टापा निकालेंगे क्योंकि चेक पोस्ट वाले नाराज़ होते हैं, तो इसलिए अभी हम इधर खड़ा होते हैं। नहीं निकालो भाई, सही है। ये ना हो कि हमारे चाहे टापों पर लगा दे लगाते ना कुछ टूट जाए, 2000 का नुकसान हो जाएगा, सही है ना। अभी ये निकालते हैं फिर चलते हैं। निकालो, दूसरा भी निकालो। अब ये निकालते हैं फिर चलते हैं, सही है। निकालो, ये भी निकालो। ये नहीं निकाले, ये निकालो नहीं क्यों चाबी लगेगा भाई? नहीं भाई जान शायद भी नहीं है, नहीं लगाओ ना चाबी नहीं है तो यार, इस पे वो लगा हुआ है, इसको खोलना नहीं है तो मैं खुद खोलता हूँ। अच्छा तो गाइस अभी हम चलते हैं, हमने अपने टापे निकाले हैं, अभी जा रहे हैं डेरा बुटी की तरफ। ये आप ये देख सकते हैं।
दो